क्या आप कभी इस तरीके से आलू गोभी की सब्ज़ी ट्राई किए हैं? नहीं ट्राई किए हैं तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट और घर की पसंदीदा आलू गोभी की सब्ज़ी। अगर आप भी चाहते हैं कि आलू गोभी की सब्ज़ी एकदम स्वादिष्ट बने और गोभी का स्वाद बहुत बढ़िया आए, तो वीडियो पूरा देखिएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, अन्नू की रसोई में आप सभी का स्वागत है। तो सबसे पहले मैंने आलू गोभी को अच्छी तरीके से साफ करके काट लिया था। उसके बाद से गैस पर कढ़ाई चढ़ा करके मैंने तेल ऐड किया। उसके बाद से गोभी ऐड करके थोड़ा सा हमने भून लिया है। उसके बाद से उसमें ऐड कर दिया है आलू और इन्हें अब थोड़ा सा सुनहरा होने तक हम भून लेंगे। इस तरीके से हमें सेक लेना है, जब तक इस तरीके से ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें सेक लेना है। उसके बाद से हम कढ़ाई से निकाल लेंगे और अब हम उसी तेल में ऐड कर देंगे एक ही साथ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और इन्हें भी हम चलाते हुए पका लेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हमें पकाना है। अब प्याज टमाटर जल्दी से गल जाए इसके लिए इसमें ऐड कर देंगे नमक और इसे चलाते हुए पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे मूंगफली के दाने। तो यही इस सब्ज़ी में सीक्रेट है। बहुत ही अच्छा ये सब्ज़ी बनेगा, एकदम क्रीमी टेक्सचर में बन के सब्ज़ी तैयार होगा। और अब इसमें मैं ऐड की हूँ हरी धनिया की डंठल और इन्हें इसमें ऐड करके मिक्स कर लेंगे। तो इन्हें गलने तक हमें इस तरीके से पका लेना है और इसके बाद से इसे हम निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। जब ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी जार में डाल करके इनका हमें पेस्ट बना लेना है। तो मैं मिक्सी जार में डाल करके थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर ली हूँ। और फिर से गैस पर कढ़ाई चढ़ा करके इसमें सरसों का तेल ऐड की हूँ और इसमें लहसुन कूट करके ऐड कर दी हूँ। और लहसुन जब ब्राउन हो गया है उसके बाद से हम इसमें इस पेस्ट को ऐड करके हम चलाते हुए पकाएंगे। और मिक्सी जार को हम थोड़ा सा पानी डाल करके और उसे अच्छी तरीके से इस पेस्ट को साफ़ करके हम इसी में ऐड कर देंगे और ऐड करके इन्हें हम चलाते हुए पकाएंगे। तो इन्हें हमें मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले। तो ये सब्ज़ी मसाले हैं, धनिया है, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा इसमें मिक्स मसाला है, सब्जी मिक्स मसाला। और इन सभी को इसमें ऐड करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसे ढककर इस मसाले को हम पका लेंगे। तो 2 से 3 मिनट मीडियम फ्लेम पर इन मसालों को पका लिए हैं और ये अच्छे तरीके से मसाले पक चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से, आपको जैसी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैं 2 गिलास पानी इसमें ऐड कर दी हूँ। उसके बाद से इन्हें मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके एक उबाल आने तक हम ढककर इन्हें पकाएंगे। जब सब्ज़ी में अच्छी तरीके से उबाल आ गया है उसके बाद से हम इसमें ऐड कर देंगे आलू गोभी जो हमने फ्राई करके रखे थे और इसमें अब ऐड करके हम इन्हें चलाकर ढककर पका लेंगे। तो इन्हीं मीडियम फ्लेम पर हम 5 से 6 मिनट कुक कर लिए हैं और इतने में ये सब्ज़ी बन करके तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। इसके बाद गर्मा गर्म रोटी, पराठे या पूरे के साथ सर्व कर लेंगे। तो इस तरीके से आप सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनके तैयार होती है, एकदम क्रीमी टेक्सचर में। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं फिर मिलूँगी अगले वीडियो में ऐसे ही आसान और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।